नमस्कार, आप देख रहे हैं किसान बुलेटिन और मैं हूं आपके साथ शुभ शुक्ला। एक तरफ जहां देश में किसानों को खेती में आए दिन समस्याओं का सामना करना पड़ता है, तो वहीं रासायनिक उत्पाद बेचने वाले डीलर्स किसानों की खेती में अहम भूमिका निभाते हैं। क्योंकि जब भी किसी किसान को अपनी खेती से संबंधित कोई भी समस्या होती है, तो वो सबसे पहले कृषि इनपुट डीलर से ही संपर्क करता है। लेकिन अधिकतर कृषि इनपुट डीलर के पास उनके पास रखे पेस्टिसाइड, रासायनिक दवाइयों के बारे में जानकारी नहीं होती, क्योंकि इसमें अधिकांश डीलरों के पास कृषि शिक्षा की कोई जानकारी नहीं होती। यही वजह है कि कृषि में अपनी तकनीक क्षमता का निर्माण करने के लिए और किसानों को बेहतर सुविधा मुहैया कराने के लिए राष्ट्रीय कृषि विस्तार प्रबंधन संस्थान मैनेज ने कृषि विस्तार से 1 साल का डिप्लोमा शुरू किया है, जिसमें इनपुट डीलर्स देसी प्रोग्राम के लिए कृषि इनपुट डीलर्स को 1 साल का कोर्स कराया जाएगा। आपको बता दें कि इसे कृषि विशेषज्ञों और चिकित्सकों द्वारा संपर्क कक्षाओं के माध्यम से हर जिला स्तर पर रविवार या बाजार की छुट्टियों के दिन चलाया जाएगा। कृषि इनपुट डीलरों के लिए ये कक्षा पूरे साल में 48 दिन चलेगी, जिसमें डीलरों को रासायनिक दवाइयों से लेकर पेस्टिसाइड के उपयोग और सावधानियों की जानकारी दी जाएगी, ताकि डीलर्स किसानों को आसानी से उनकी समस्या का समाधान बता सकें। आपको बता दें कि राष्ट्रीय कृषि विस्तार प्रबंधन संस्थान मैनेज ने इस योजना को साल 2003 में देसी कार्यक्रम के नाम से इसकी शुरुआत की थी। अब तक ये योजना देश के कई हिस्सों आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, उड़ीसा, झारखंड में चल रही है। हालांकि अब इस योजना को राज्य कृषि प्रबंधन और विस्तार प्रशिक्षण संस्थान के माध्यम से लागू किया जाएगा। इस योजना का शुल्क 20,000 है। हालांकि कृषि सहकारिता और किसान कल्याण विभाग पाठ्यक्रम पर इनपुट डीलरों को 10,000 की सब्सिडी मुहैया कराएगा। जाहिर है, इस तरह डीलरों के जागरूक होने से खेती में होने वाली समस्या से किसानों को भी निजात मिल सकेगा, क्योंकि डीलर्स किसानों को सही और सटीक जानकारी दे सकेंगे। देश में जहां एक तरफ बाढ़ के कहर ने लोगों को परेशान कर रखा है, तो वहीं किसानों के साथ मानसून भी काफी बेईमानी करता दिखाई दे रहा है। गौरतलब है कि जहां देश के असम, बिहार, उत्तर प्रदेश में इस समय बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं, वहीं छत्तीसगढ़ में अभी भी मानसून की बारिश के इंतजार में किसान आसमान की तरफ नजरें गड़ाए बैठे हैं। यही वजह है कि अभी भी छत्तीसगढ़ के रायपुर में किसानों ने अभी तक अपनी धान की रोपाई तक की शुरुआत नहीं की है। सावन का आधा महीना गुजर जाने के बाद भी बारिश का ना होना किसानों के माथे पर चिंता की लकीरें गाढ़ी करती दिखाई दे रहा है। यही वजह है कि आने वाले सप्ताह में अगर बारिश नहीं होती है, तो किसानों के लिए ये समस्या काफी बढ़ने वाली है। जाहिर है, धान की खेती हमेशा से मानसून की बारिश पर आधारित रहती है। वहीं दूसरी तरफ सिंचाई का कोई और साधन मौजूद न होने के चलते किसानों को कोई लाभ मिलने के आसार नहीं दिखाई दे रहे हैं। सरकारी आंकड़ों की माने तो अब तक रायपुर में पिछले साल के मुकाबले अब तक 30% कम बारिश हुई है। हालांकि जून के आखिरी सप्ताह में हुई बारिश ने किसानों को थोड़ी राहत दी थी, लेकिन उसके बाद से बारिश का ना होना इस समय किसानों की उम्मीदों पर पानी फेर रहा है। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल ग्रीन टीवी सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उसे सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें, ताकि खेती बाड़ी से जुड़ी हर खबर आप तक समय रहते पहुंच जाए। जहां खेती में हर रोज नई परेशानी अधिकतर किसानों की कमर तोड़ देती है, तो वहीं अधिकतर ऐसे किसान हैं जो विषम परिस्थितियों में अपनी मेहनत और अपने हुनर से अपने आप को साबित कर रहे हैं। इसी तरह आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले के गुंटकल तहसील के जी कोट्टला गांव के रहने वाले 66 वर्षीय किसान जीवी कौंडेया सफलता की अलग कहानी बयां कर रहे हैं। आपको बता दें कि इन्होंने अपनी मेहनत से इस समय 200 किसानों को खुद से जोड़कर खेती कर मुनाफा कमाना सिखाया है। कुछ समय पहले जीवी कौंडेया ने अश्वगंधा की खेती की शुरुआत की थी। इस दौरान उन्होंने अपनी मेहनत से जहां एक तरफ मुनाफा कमाया, वहीं अब तक 200 से अधिक किसानों को अश्वगंधा की खेती से जोड़ दिया है। प्रगतिशील किसान के रूप में पहचाने जाने वाले किसान जीवी कौंडेया अश्वगंधा की खेती के पहले मूंगफली की खेती करते थे। हालांकि अपनी मेहनत और मूंगफली में अच्छा उत्पादन न होने के चलते उन्होंने अश्वगंधा की शुरुआत की और आज जीवी अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं। साथ ही वो अपने गांव के अधिकतर लोगों को इस खेती से जोड़ रहे हैं। तो आज के किसान बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही। बने रहें हमारे साथ। नमस्कार। अगर आप चाहते हैं कि ग्रीन टीवी इसी तरह से किसानों को सशक्त करने के लिए कार्य करता रहे, तो आप भी इसमें अपना सहयोग दे सकते हैं। डिस्क्रिप्शन पर जाकर दिए गए लिंक पर क्लिक करें, पेटीएम करें, NEFT और क्रेडिट कार्ड के जरिए भी आप हमें सहयोग दे सकते हैं। अगर आप हमारा ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर FB पर देख रहे हैं, तो इसे लाइक करें और शेयर करें।